श्रेष्ठी जी, आपके लिए शायरी है, इसे जरा बड़े ध्यान से सुनना। पल पल उसका साथ निभाते हम, एक इशारे पर दुनिया छोड़ जाते हम। समंदर के बीच में पहुंचकर फरेब किया उसने, समंदर के बीच में पहुंचकर फरेब किया उसने। वो कहते तो किनारे पर ही डूब जाते हम।